1735th episode of Nagpur's most happening Facebook live show, जिसका नाम है राज की बात विमेन ऑफ द ईयर के साथ. रियली वांट टू थैंक पारेख ब्रदर जूलर्स प्रेजेंटिंग राज की बात विमेन ऑफ द ईयर इन एसोसिएशन विद पहनावा बुटीक, वन ऑफ द बेस्ट बुटीक्स इन नागपुर सिटी, मेकिंग विमेन लुक प्रीटी ब्यूटीफुल एंड अमेजिंग. Also, a big thank you to Mampi Disabled Diapers for Children. Can't forget to thank Pooja Shelke, Live Fit by Pooja Shelke, and of course Stylux, which can help you make look your kitchens look beautiful and also your wardrobes. Meri aaj ki jo mehman hai, she is she is a tarot card reader, she is a numerologist, she's worked in the diamond industry, and moreover she is a Nagpur girl, lived in Mumbai but then now proud to be back again in Nagpur and having a great life. Please welcome my guest today. Her name is Falak Raj. Hi Falak. Hi. Hello. How are you? I'm good. How are you? Thank you. Yeah, I'm super. Thank you for being my guest, first of all. From beginning, center point girl, वहाँ से शुरू करते हैं. क्या बनना था, क्या करना था? How was the journey? Initially, I wanted to actually become a lawyer, but my mother had studied lawyer, so she was like, "Falak, tu rehne de. You better be into some practical type of industry rather than being in such kind of studious industry." So yeah, then I shifted to some practical industries. I was working into diamonds for 4-5 years. Then I वहाँ से जो interest jaga about gemstones and about diamonds and everything, that led me to tarot card reading, numerology, reiki, candle therapy, angel therapy and everything. So from that, I am into that industry from last 7 years, working in this firm. In my firm as Mystic Minds, mera firm name hai. So I'm working in that from last 7 years. So jab law karna tha, तो सिर्फ मॉम का सजेशन आया कि रहने दे, एंड देन यू स्टॉप्ड. एक्चुअली यस, बिकॉज़ शी हैज बीन इन दैट इंडस्ट्री, शी न्यू अबाउट इट, शी स्टडीड टिल थर्ड ईयर, देन गॉट मैरिड, सो हैड टू लीव एंड ऑल. सो शी वाज मोर अ पर्सन जिनसे मैं, एज आई एम एक्सट्रीमली क्लोज टू माय मदर, सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, हर इनपुट इन माय लाइफ इज वे टू इम्पोर्टेंट टू मी. सो शी सेड कि नहीं रहने दे, तो आई वाज लाइक इट्स ओके. इफ शी इज टेलिंग, इफ शी इज सीन दैट आई वुडंट बी एबल टू, तो इट्स ओके, नॉट एन इश्यू. आई विल सी मोर प्रैक्टिकल स्टफ इन माय लाइफ देन. सो देन व्हेन यू वेंट टू मुंबई, व्हेन यू स्टार्टेड वर्किंग फॉर डायमंड ज्वेलरी एंड डायमंड बिजनेस, दे से दैट एनी गर्ल्स फर्स्ट लव इज डायमंड्स. या सो when you were working there, or the first time when you saw the uncut diamond, how was the experience altogether? Oh my god, it was like aankhon mein chamak aa jati hai na, that was the experience. Okay. And I have seen one of the most beautiful diamonds there, jo rarely logo ko, hum jaise normal logo ko dikhne ke liye bhi mushkil hai. I have seen a shivling of a real diamond. Wow. I have seen a literally heart shaped 5-carat, 10-carat stone there. Then I have seen a very beautiful amber stone, that is made of a gum type of this thing. And uske andar ek snake ka baby atak gaya tha. So those kind of beautiful experiences I've had there, I've seen there. So obviously those kind of things you cannot forget. वो छप जाते हैं आपके दिमाग में. बहुत ब्यूटिफुल स्टोन्स मैंने वहां देखे है. आई हैव सीन अ स्वॉर्ड ऑल्सो, आई हैव सीन शिवलिंग एज आई सेड, आई हैव सीन रैबिट एज वेल. सो ब्यूटिफुल स्टोन्स, ब्यूटिफुल पीसेज आई हैव सीन देयर. सो या, बट देन वहीं पर आप पढ़ाने भी लगे उन्हें, जो आपके इस इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग थे. डिड यू एंजॉय दैट? ऑब्वियसली दैट्स एन एक्सपीरियंस. सी एवरी ये जवानी है दीवानी में कहा है, कहीं पे पहुंचने के लिए हमें कहीं से निकलना जरूरी होता है. एब्सोल्युटली. सो समवेयर और द अदर आई हैड टू ग्रो, आई हैड टू बी इन सम प्रोफेशन वेयर एन आई कैन ग्रो माई सेल्फ. वहां अगर मैं रहती तो प्रोबेबली आई वुड हैव बीन एन एम्प्लॉय टू सम दिस थिंग फर्म एंड ऑल, विच ग्रोथ मैं कहूंगी वहां थोड़ी
कम हो जाती है बिकॉज इट इज अ रिस्ट्रिक्टेड जोन. सो वहां से निकल के देना है टू एक्सप्लोर माई सेल्फ ऑल्सो. सो आई मूव फॉरवर्ड एंड एक्सप्लोर दिस इंडस्ट्री एंड आई वुड से आई हैव बीन ब्लेस्ड बिकॉज किसी को और को बिना किसी वजह के हेल्प करना इज अ वेरी गुड डीड टू डू. राइट. सो या आई एम हैप्पी विद इट देन. बट देन यू केम बैक टू नागपुर. आई केम बैक 7 years बैक ओनली एक्चुअली. व्हाई? पेरेंट्स वर लाइक कि बेटा आप शादी करनी है घर चलो आ जाओ. So like had to come back, no other option, you know. So I came back to Nagpur. Yeah. Then when, how, or you know, when this numerology thing or interest in tarot card reading, you know, these remedies, solutions, healings came in life. So when I was in Mumbai, I was working in the firm. I was handling their inventory as well. So inventory mein real diamonds, moissanites, then colored stones and pearls and everything I used to handle. I used to keep a check over it. Right. And it's a big firm jahan pe main kaam karti thi. So the inventory was quite huge. So the interest started developing from there, wherein was, okay, iska ye bhi solution hota hai ya ye stone iske liye bhi use hota hai. Jaise hum Indian agar astrology dekhe तो बहुत सारे लोग पन्ना यूज करते हैं, बहुत सारे पुखराज यूज करते हैं, तो वो स्टोन्स भी वहां पे मैंने एक्चुअल देखे हुए हैं, रियल स्टोन्स एंड रियल दोस थिंग्स. सो दैट इंटरेस्ट स्टार्टेड लाइक इसके अलावा भी क्या होता है. पहले मैं ये चीजों में इतना बिलीव नहीं करती थी, बट देन आई स्टार्टेड बिलीविंग इन दिस. आई स्टार्टेड सीइंग चेंजेस इन पीपल्स लाइफ बिकॉज दे वर यूजिंग इट. सो दैट स्टार्टेड अ सिनेरियो वेरिन आई वाज लाइक ओके इसका एक दूसरा वे भी है. सो देन इस इंडस्ट्री में आने का ये हुआ. सो आई स्टार्टेड विथ क्रिस्टल थेरेपी, आई स्टार्टेड विथ टैरो कार्ड रीडिंग, न्यूमरोलॉजी. सो इट इज ऑल अ पैकेज. आप एक करोगे तो वो दूसरे में साथ साथ में इंटरेस्ट आने ही लगता है. यू आर आई एम एक्चुअली अ इनक्विजिटिव चाइल्ड वेरिन यू आई वॉन्ट टू नो any lot of things about different fields and a lot of things about my field as well. So wo cheeze grow hone lagi mere andar. So I started learning and started understanding all these languages, all these studies of astrology and all. But then a lot of people believe that have a belief in astrology, but or numerology or tarot card reading or these kind of healings, reiki, correct, and things correct, like yeah. that. But there are a bigger bunch of people who do not have belief in it. Yeah, what's your thought over it? See, not good for business. Not at all. एक बहुत छोटा सा example है इसके लिए. राजमा चावल सभी को पसंद नहीं आते. बिल्कुल. कुछ क्राउड को पसंद आते हैं, कुछ क्राउड में लाइक dude, Rajma Chawal is overrated, okay? Absolutely. So, it is similar like that. जिस इंसान ने भी उसके वजह से changes life में देखे हैं, experience किए, yeah, will always believe. Right. But if a person who is like कि dude ये कुछ नहीं होता है, वो actually believe करते हैं somewhere or the other, but they are not open enough to accept it openly. फॉर एन एग्जाम्पल, आपने भी लाइफ में कभी ना कभी कुछ चीज को चाह रखी होगी कि यार ये चीज मेरे लाइफ में होनी चाहिए. प्रोबेबली डे एंड नाइट यू माइट बी लाइक आई वॉन्ट टू रीच देयर. करेक्ट. दिस टाइप ऑफ थिंग इज इनडायरेक्ट मैनिफेस्टेशन ओनली. यू आर टेलिंग द यूनिवर्स दैट यार आई वॉन्ट टू रीच दैट गोल. वॉट इज मैनिफेस्टेशन? अगेन इट इज अ टाइप और अ रेमिडी टू एन एस्ट्रोलॉजिकल थिंग. सो जो कहते हैं कि मैं बिलीव नहीं करता, विश्वास नहीं है, ये सब बुलशिट है, वो खुद भी एस्ट्रोलॉजिकली बिलीव करते हैं, वो उन्हें खुद भी नहीं पता होता है. सो इट इज ओके व्हेन दे विल एक्सपीरियंस अ गुड दिस थिंग, दे विल स्टार्ट बिलीविंग इट. एंड व्हेन एवर अ पर्सन इज कमिंग टू मी फॉर टैरो कार्ड रीडिंग एंड ऑल, आई एम कम्प्लीटली ओके विद दैट पर्सन नॉट बिलीविंग इन द होल एस्ट्रोलॉजिकल थिंग.
the whole process. The process, but slowly and steadily, वो कहीं ना कहीं observe करते हैं. The people who say this are huge observers. वो बहुत observe करते हैं, बहुत analyze करते हैं. Then they probably start believing it. And I am also like, it is completely fine. You believe it, not believe it, it is completely your call. But आप मेरे पास आके बैठे हो, then you at least listen to me. Again, मानना ना मानना is your call completely. But yeah, at least listen what I'm trying to say, then it's your call. ये जो पूरा का पूरा process होता है, इसमें you know, there's too much of giving. Correct. है ना? मतलब आपकी तरफ से इतना ज्यादा एनर्जीज आप इस्तेमाल करते हैं, खुद की एनर्जीज. तो ये यू नो, मुझे ऐसा लगता है कि हर बार जब आप एक क्लाइंट के साथ उनकी टैरो कार्ड रीडिंग कर रही हैं या न्यूमरोलॉजी पे काम कर रही हैं, तो देयर इज सो मच ऑफ यू नो गिविंग. क्या क्या कई बार ऐसा लगता है कि दिस प्रोफेशन इज डिमांडिंग टू मच? मैं पहले खुश थी. No, actually not. I do not feel that. See, every profession demands a particular time, particular energy, particular dedication to do it. Absolutely. It is not only a tarot card reader. If you say a lawyer as well, lawyer ka wo khud ka case nahi hai. He has to work it for the client, and jeetna na jeetna is a different game together. Jo aap nahi bani, lawyer nahi bani aap. Theek hai, it's okay. Ji. So, उसकी वजह से वो उसकी ड्राइव है करने की, वो उसकी इच्छा है करने की. तो दैट्स व्हाई दैट पर्सन केम इनटू दैट प्रोफेशन एंड इज वांटिंग टू डू दैट. कोई भी प्रोफेशन ले लीजिए, इवन अगर आपका प्रोफेशन अगर मैं देखूं, तो इवन यू वांट टू रीच एट अ स्टेज, यू आर डूइंग इट विलिंगली. अगर आप विलिंगली वो चीज करेंगे, तो आई डोंट फाइंड एनी प्रोफेशन टू बी टू डिमांडिंग और टू ओकेश और बट वाई फलक राज इज गेटिंग सो पॉपुलर? वाई आर यू गेटिंग सो पॉपुलर? प्रोबेबली आई एम गिविंग द स्पेस टू माई क्लाइंट दैट दे कैन डिसाइड वॉट दे वॉन्ट टू डू. सी, आई गिव क्रिस्टल्स एज वेल, आई गिव ब्रेसलेट्स एज वेल, आई गिव रेमेडीज एज वेल, बट आई मेक इट अ पॉइंट दैट these are my quotations, these are my charges. You okay with it? Great. You don't want it? Great. Perfectly your choice. आप मेरे को कहीं से बाहर से भी bracelet लाके दोगे ना, नहीं मैम मेरे को ये इतने में पड़ा है, आप मेरे को ये रेखी से चार्ज कर दो, I will be okay with it. I do not push myself or I do not you know throw myself over the client कि नहीं आपको लेना है तो यही लेना है. अगर if you force the client, the client will never be happy and will always have a question mark in their mind saying ki yaar inhone itna force kyun kiya mujhe, kya gadbad hai. So it is rather than mera ye main itna charge karti hu, you okay with it? Great. Nahi to nahi. When you start forcing yourself, then the clients or any person will run away from you. I'm crossing the line when I'm asking this question. No issues. Why didn't Falak marry till now? Okay. there are a lot of reasons. Few health issues, probably my checklist that I probably want, or not compromising on situations where I think I can get better. So yeah, there are a lot of girls out there who don't want to marry. Their focus is career, their focus is life, their focus is you know, their parents. I mean, the with them, they're living, they're happy. Girls are doing good in life. True. But then still there is a social taboo, a pressure kind of thing that, you know, a girl should get married. What's your thought about it? I personally feel it's a personal choice. It's a complete personal choice. Just because the society wants you to get married, that you should get married is I feel you'll never be happy in that scenario. Absolutely. आपको अगेन जैसे मैंने पहले भी कहा था, अगर आप जबरदस्ती करोगे किसी भी चीज पे, तो वो चीज ये नहीं होती है, सफल नहीं होती है. आप अगर स्प्रिंग भी देख लो, आप ओवर प्रेशर करोगे, इट विल बाउंस, इट विल नेवर बी स्टेइंग इन दैट प्रेशर फॉर अ लॉन्ग टाइम. कहीं ना कहीं इट विल बाउंस बैक. तो उस लेवल तक किसी भी इंसान को प्रेशर नहीं करना चाहिए. एंड इट्स सी, यू हैव कम इन दिस लाइफ, यू हैव चोजन व्हाट यू वांट.
आप ए करोगे तो लोग बोलेंगे बी क्यों नहीं किया, आप बी करोगे तो लोग बोलेंगे ए क्यों नहीं किया. सो वॉट एवर यू डू देर विल बी सम ऑफ द अदर पर्सन व्हाई डिडंट यू डू इट लाइक दिस. 1,000 people 10,000 minds. तो राजमा चावल नहीं हो कि आप हर किसी को खुश कर सकते हो. Absolutely. आपकी पसंद है, आपको लगता है सही है, परफेक्टली फाइन. डोंट गेट प्रेशराइज्ड. आई वुड से इवन पेरेंट्स प्रेशराइज देयर चिल्ड्रन सो मच टू गेट मैरिड. एंड व्हेन सी आई गेट क्लाइंट्स वेर इन जहां पे वो डिवोर्स के लिए आ जाते हैं, काउंसिलिंग के लिए आ जाते हैं विद इन लाइक 4 months of marriage, 5 months of marriage. मतलब आपको जानने का भी कितना टाइम मिला एक दूसरे को. कुछ तो 15 दिन में भी आ जाते हैं, कुछ तो 15 दिन में भी आ जाते हैं. सो यू नीड टू गिव योर चाइल्ड दैट टाइम, दैट स्पेस, दैट चाइल्ड कैन टेक द डिसीजन बाय देमसेल्फ. गलत होगा सही होगा वो खुद भुगतेंगे. अगेन मैरिज इज अ सिनेरियो यू कैन नॉट पुश समबडी, यू कैन नॉट बी अ पाइलॉन ऑन समवन. आप 1 महीने के लिए रहोगे, 2 महीने के लिए रहोगे, नहीं तो 3rd month द पर्सन विल बी ऑब्वियसली लाइक प्लीज अब मुझे छोड़ दो, मुझे नहीं रहना है. बट हैज इंस्टाग्राम बीन ऑफ पुटिंग टू यू व्हेन इट कम्स टू योर फ्रेंड्स पुटिंग पिक्चर्स विद देयर हस्बैंड्स और योर फ्रेंड्स पुटिंग पिक्चर्स विद देयर बेबीज? सी आई There was actually a time where I या फिर वो दोस्तों को सीधा अनफॉलो कर दिया आपने? नहीं नहीं ऐसे अनफॉलो नहीं किया है. नॉट एट ऑल. ओके. There was a phase where I was like यार Instagram खोलो, शादी बच्चे engagement. I'm like what is going on in this world? And then I realized that I am not getting married. I'm not getting a proper suitable guy. And then I was like no यार. I am not going to compromise just because for a temporary phase in my life. Right. Or a temporary thought. Yeah, temporary thought. क्यों हो रही तो मुझे मेरी क्यों नहीं हो रही? Correct. Temporary thought. अगर if I'm getting someone who is quite stable, not only financially or in other forms, but emotionally stable होना भी इंसान का जरूरी है. Right. इमोशनली स्टेबल हो, फाइनेंशियली स्टेबल हो, फैमिली वाइज. तो रिश्ते जब आते हैं तब आप उनका टैरो कार्ड निकालती है? टैरो भी निकालती हूँ, न्यूमरोलॉजी भी निकालती हूँ, आई चेक हिज ऑरा ऑल्सो एंड आई लाइक फूक फूक के कदम रखती हूँ. अच्छा with time, this is a perspective which you know I'd really like to know that with time, we just spoke about divorces, the number of divorces. What's your thought? Why the number of divorces are increasing in in this country? Because this country have had great beliefs in marriage as an institution. True. See, there are very small things. आजकल लोग हैं ना बहुत ज़्यादा. They are more into the social media kind of a thing. तूने इसे क्यों follow किया? तूने इसे क्यों जवाब दिया? Petty issues. Wherein you need to grow from those petty issues and ignore. Ignorance कम हो गया. हाँ, ignorance कम हो गया है, tolerance कम हो गया है लोगों का. Everybody is like के किसी को निभाना नहीं है आजकल. I would if you ask me that way. किसी को निभाना नहीं है. जो निभाने वाले थे ना वो हमारे पेरेंट्स थे, ग्रैंड पेरेंट्स थे, दादा दादी, नाना नानी, पर दादा दादी. दे वर लाइक ठीक है अब शादी हो गई, अब निभाना है इस चीज को. आजकल लोगों में टॉलरेंस लेवल बोल लो या अफेक्शन बोल लो या लव प्रॉपर रिलेशनशिप बोल लो, वो चीज ही बहुत कम हो गई है लोगों में. इट इज लाइक इट्स वेरी लेस नाउ. तो पेशेंस लेवल भी लोगों मतलब मैरिज भी 30 सेकंड की रील बन गई है. आई स्वेयर जबकि वो पूरा वीडियो बन सकता है, वो 30 सेकंड की रील बन चुकी है. ये मुझे अच्छा लगा, ये पूरा वीडियो बन सकता है. अच्छा पीपल कम अप विद अ लॉट ऑफ इश्यूज टू यू, पीपल कम अप विद क्वेश्चंस लाइक विद देयर करियर्स, बिजनेसेस, यू नो, हेल्थ इश्यूज एंड थिंग्स लाइक दैट. सो Just trying to understand, when you take out these cards or, you know, with numerology or with Reiki or astrology, the healing which you give them or the, you know, the substitute of healing which you give them, does that help? See, I have
really touched and blessed with a lot of clients who have come to me after 4 years also. Mm-hmm. कि मैम आपने जैसे बोला था वैसे word to word मेरी life में हुआ है. The way you pointed out my son will do this, he has done the same exact thing. और मैंने उसको इस तरीके से समझाया, इस तरीके से बताया, तो things have changed in my life. So yes, these remedies do work. These remedies have their own what do you say power within them. So आप full full क्या कहते हैं intention से आप अगर वो काम करेंगे या full intention से वो remedy follow करेंगे तो it will definitely give you results because I have seen like miracles happening. I have healed a lot of people in COVID as well. To give you a great story, I protected my whole family, that is my parents, myself, my sister, my sister's sasural, my mama ji actually, who was actually who got paralyzed because of some issues, his whole family there. जैसे ही कोविड स्टार्ट हुआ था आई हैड गिवन अ वेरी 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 स्ट्रॉन्ग हीलिंग और यू कैन से रेकी प्रोटेक्शन टू देम. टचवुड आज तक किसी को भी कोविड नहीं हुआ है, नॉर इन माय मामास फैमिली, नॉर इन माय फैमिली, नॉर इन माय सिस्टर्स फैमिली. सो द मेजर मेजर चंक जो सीरियस वाला कोविड वाला था, द फर्स्ट फेज एंड द सेकेंड फेज, उसमें किसी को भी नहीं हुआ था. थर्ड फेज मेरे फादर को हुआ थोड़ा सा, बट इट वॉज सो माइल्ड दैट ही डिडंट इवन हैड टू गेट क्वारंटाइन इन इट. सो इट डू, या सो बट व्हेन यू टेक दिस काइंड ऑफ डू दिस काइंड ऑफ रेकीज, खुद की एनर्जी भी तो ड्रेन आउट होती होगी. हाउ डू यू अपडेट, हाउ डू यू अपग्रेड? सी इट इज अ वेरी बेसिक दिस थिंग. आप कभी आप स्विमिंग करके आते हो तो व्हाट इज द फर्स्ट थिंग यू डू, यू प्रोबेबली ईट समथिंग एंड यू स्लीप, राइट? करेक्ट. सिमिलरली हम जब रेखी करते हैं या कुछ रेमिडीज देते हैं जहाँ पे हमारी बहुत एनर्जी लगती है, द बेस्ट थिंग इज वी डू इज वी हैव अ लिटिल बिट ऑफ फूड एंड वी गो टू स्लीप. बिकॉज बाई स्लीपिंग वो एनर्जी आपकी पूरी रीगेन हो जाती है. आप जो पूरे थक चुके हैं एकदम, विल यू विल रिस्टोर योर सेल्फ विद इन सम टाइम. एंड ऑफकोर्स इतनी ज्यादा हम थकते क्यों नहीं है, बिकॉज वी डू मेडिटेशन ऑन अ रेगुलर बेसिस. वी डू मेडिटेशन टू प्रोटेक्ट आर सेल्फ फर्स्ट एंड देन गिव रेखी टू अदर पीपल, ताकि उनकी जो नेगेटिव एनर्जी है वो हमें हिट ना करे. बट कभी कभी होती भी है उससे. सो वी रादर डू मेडिटेशन, टेक प्रॉपर रेस्ट एंड हैव प्रॉपर फूड. दैट इज द ओनली वे टू यू नो रिस्टोर योर एनर्जी. देर आर अ लॉट ऑफ पीपल हु आर डूइंग दिस, करेक्ट, इन द सिटी. या हाउ कैन यू चूज समवन दैट दिस टैरो कार्ड रीडर इज वेरी गुड और हर रेमेडीज आर अमेजिंग और हर हीलिंग्स आर ग्रेट? That is actually a very difficult one to answer, but actually I do not follow any of the tarot card readers in Nagpur. I have a very few set of people who I follow in tarot card reading. Two are in Delhi and one is in Mumbai. मैं उन्हें ही देखती हूँ या उन्हें how what kind of remedies they give I try to understand, but I do not copy it ever. नहीं, बट नागपुर में जो लोग रहते हैं वो कैसे चूज करें कि यू नो इसके पास नहीं जाना है, इसके पास नहीं जाना है, मुझे इसके पास जाना है? अच्छा, हाउ द पर्सन शुड कम टू मी, या व्हाई शुड यू नो, और हाउ कैन द पर्सन चूज यू? सी, इट इज बेसिक वाइब, जो हम आजकल वाइब का जमाना कह रहे हैं. द वे यू मीट अ पर्सन, द वे द पर्सन ग्रीट्स यू, द हैंडशेक, इट इज अ वेरी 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 स्मॉल थिंग कि भाई आपको ये इंसान अच्छा लगा कि नहीं लगा. टैरो कार्ड रीडर्स के लिए भी सेम ही जाता है कि आपको इनकी वाइब पसंद आई कि नहीं आई. आप किसी से भी, इफ यू टॉक टू एनी रैंडम पर्सन ऑन द स्ट्रीट ऑल्सो, यू विल ऑल्सो अंडरस्टैंड द वाइब ऑफ दैट पर्सन विद इन यू नो फर्स्ट वन ऑर टू मिनट्स. एंड नोइंगली अननोइंगली यू जज दैट पर्सन बैक ऑफ योर हेड, राइट? सो द बेस इज आपका गट फीलिंग आपको क्या कह रहा है कि आपको इनके पास जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए. यू शुड ऑलवेज गो विथ योर गट फीलिंग.
your gut feeling, your first feeling will be always correct to guide you. Mm-hmm. What's your thought on single mothers? They are great. Mm-hmm. They are managing their lives, they are managing their children, they are managing, if they are working also, they are also great. Mm. Every situation that they face is 10 times probably more challenging to them than any other person. Mm-hmm. Because obviously society ka pressure hai, khud ko prove karne ka pressure hai, if they have children, unka support ka pressure hai. Questions of the children are also a huge problem nowadays, right, for single mothers. So, full power to them. Full power. What's your thought on child adoption? It's great. Mm-hmm. It's great. It's great. I am a very emotional person. I cannot see children in anathalay and all. Mm-hmm. So, I actually don't visit anathalays and all. Because main bahut jaldi ro deti hun in cheezon pe, because I'm a very emotional person. Mm-hmm. I feel I get very angry on those who just give away their child. Mm. I understand bahut sare reasons honge uske piche ya majbooriyan hongi ya whatever. Mm. But putting that situation over a child jiski koi galti hi nahi hai, is really really wrong. Theek hai, wo aa gaya hai bachcha. I would rather say ki aap put your, give that love to that child so much that child shouldn't feel like it is abandoned. That okay. Abandoned wali feeling bahut kharab hoti hai. Why did you join BNI? Who introduced you to BNI? Actually, my best friend's husband. Mm-hmm. My best friend is Yashmi Karira and she's mm-hmm. also a BNI member. Mm-hmm. She actually introduced me there. Mm-hmm. And unke husband hai Flint mein, and mm-hmm. I am also in Flint. So mm-hmm. he inducted me and both of them introduced me actually. Mm-hmm. And how is the experience? It's good. It's mm-hmm. going good. See, my profession is completely different. My profession starts with the thing of belief. Right. Ki aap agar us cheez mein believe karoge to log aapke paas aayenge. Nahi to aap it is going to be okay. Mm-hmm. I do not have a product or I do not have my industry is a service industry. Right. So, agar unko bharosa hoga, to wo mere paas aayenge. Because mm-hmm. I do not have a product to showcase. Mm-hmm. And every problem that a person is coming with or every case that I have is going to be different. Right. So, insan ke experience pe, insan ke logics पे वो depend करके then ही आते हैं. And you are from which BNI chapter? Flint. Yeah. Okay. So Flint के का नया अभी head table आने वाला है. Correct. आपने उनका tarot निकाला ही नहीं निकाला? नहीं. अगले 6 महीने कैसे होने वाले? नहीं. उनका tarot मैंने अभी तक निकाला नहीं है. Because मैं बड़ी आसी. फ्री में कभी कोई काम नहीं करने का. Right. फ्री में काम नहीं करने का क्योंकि mm-hmm. वो वैल्यू नहीं करते हैं फिर. बिल्कुल सही बात. एंड आते होंगे ना लोग आपके पास कि मुझे ये बता दो. फ्रेंडली पीपल आल्सो है ना बहुत सारे. सी और एम्बैरेसिंग होता होगा यार मैं क्या बोलूं. नहीं नो नॉट एम्बैरेसिंग बट आई एम अपफ्रंट कि सॉरी फ्री आई डोंट गिव फ्री रीडिंग्स एंड ऑल. या ऑब्वियसली फॉर फैमिली इट्स अ डिफरेंट गेम. Yeah. But to friends and all, I am like, dude, these are the charges. You want to get it done from me? Great. Nahi to nahi. I'll give you a discount if you want. Yeah, I'll give you a little of discount. Mm-hmm. But if you ask for free nahi hoga. Kyunki kabhi kabhi free bol ke na mere half an hour, 45 minutes le jaate hai log. Sahi baat hai. So it is not happening. Not happening. Yeah. Absolutely. Okay. Ab aage kya karna chahte hain Falak? Apne naam mein A aapne bada hai, nahi? Ji. I have added it. Isse hota hai kuch? Yeah, numerology ke through I have added it to a particular number which I wanted, and it is giving me a lot of this thing. Even hum jab visiting cards banate hai, there is a section wherein you need to probably put your name in that direction or your firm name in that direction. So that aapka naam kafi badhta hai. Aapko probably mera naam pata hai. Uh-huh. You do not still know my firm name. Right. Correct. Right.
इवन निकुन सर ने जब आपको रेफर किया गोयनका, ही आल्सो सेड माय नेम, ही माइट नॉट हैव रेफर्ड माय फर्म नेम. राइट राइट. क्योंकि मैंने विजिटिंग कार्ड पे भी जब छापा है तब मैंने उस डायरेक्शन में अपना नाम रखा है सो दैट पीपल नो बी माय नेम. राइट. तो अच्छा ऐसा भी होता है ये बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है जानना. मेरे वजह से काफी लोगों ने मेरे चैप्टर में वो चेंजेस भी किए हैं अपने विजिटिंग कार्ड में. सो या पीपल हैव डन. कब वो फ्री वाली एडवाइस उतनी नहीं होती है. अच्छा विजिटिंग कार्ड वाली बता देगी बस. बट जैसे यू नो नाम होते हैं यू नो कई बार लोग अपने फर्म का नाम कुछ ऐसा रख देते हैं जो उनके यू नो उनके बिजनेस को आगे नहीं बढ़ाता. होता है ऐसा? डेफिनेटली होता है. सी आई से दैट न्यूमरोलॉजी इज अ प्ले ऑफ नंबर्स इन योर लाइफ. राइट करेक्ट. आप हर चीज आपके आजू बाजू देख लीजिए. इट इज नंबर्स ओनली एंड ओनली नंबर्स. यू योरसेल्फ आर ऑल्सो मेड ऑफ नंबर्स ओनली. एब्सोल्युटली. 70% ऑफ वाटर. आपका बीपी ये बताएगा नंबर में आता है. आपका शुगर नंबर में आता है. आपका हार्ट रेट का ये भी जो सिनेरियोज है वो नंबर्स में आते हैं. कार चलाते हैं उसका माइलेज है, उसका टायर का ये है, उसका एक्सीलेटर का ये है. नंबर्स. एब्सोल्युटली. मोबाइल अगेन, मोबाइल ऑल्सो नंबर्स. मोबाइल में भी नंबर्स. एक कौन सा मोबाइल है फॉर एग्जाम्पल, उसका भी सीरीज नंबर होता है. उसका भी सीरीज नंबर होता है. आपका आधार कार्ड होता है. आधार कार्ड. पासपोर्ट नंबर होता है. एग्जैक्टली. पीपल आई हैव सीन पीपल टेकिंग बैंक अकाउंट नंबर्स ऑल्सो अकॉर्डिंग टू दैट थिंग थ्रू न्यूमरोलॉजी. राइट. देर आर लॉट ऑफ पीपल हु टेक नंबर प्लेट्स ऑल्सो अकॉर्डिंग टू दैट. राइट. कि नहीं नहीं ये नंबर हमें बहुत सूट करता है. हमारे महाराज ने बोला कि नहीं नहीं ये नंबर वाली गाड़ी लो तो ये ऐसे ही लेंगे हम. राइट. सो नंबर प्लेज अ मेजर रोल इन योर लाइफ. सो जैसे एंड लोग उसी को इंपॉर्टेंस नहीं देते. और कई लोग एग्जैक्टली. अच्छा अब मैं बहुत छोटा एग्जाम्पल आपको देती हूँ. क्रिकेट में 7 नंबर कौन है? आई थिंक विराट कोहली. एम एस धोनी. Probably you might not follow or something, but if you ask any random person, any cricket lover, 7 number wala kaun hai? MS Dhoni. He has recognized himself as that number. Every cricketer also has a particular number in their this thing. And those are random numbers. Those are not sequence numbers. Those are random numbers. वो उस चीज का भी इम्पोर्टेंस देते हैं लोग. बहुत लोग देते हैं. इज नंबर 7 ओनली द लकीएस्ट नंबर? नो नॉट एट ऑल. एवरी पर्सन हैज अ डिफरेंट लकी नंबर. बहुत लोगों को ये मिथ होता है दैट अच्छा हम ये कैटेगरी के अंदर आते हैं, वी आर स्कॉर्पियंस तो हमारे ये नंबर्स ही लकी नंबर होते हैं. इट इज अ जनरलाइज्ड स्टेटमेंट. इट इज नॉट कि नहीं यही चीज आपको स्पेसिफिकली वही नंबर्स होते हैं. हर इंसान के नंबर्स अलग होते हैं. हर इंसान के लाइफ के नंबर्स अलग होते हैं. जैसे हमारे डेट ऑफ बर्थ अलग होता है, हमारे नाम के अल्फाबेट्स के साथ भी नंबर्स अलग होते हैं. सो एवरी पर्सन हैज अ डिफरेंट लकी नंबर. जस्ट बिकॉज इट इज आउट देयर, इट इज वो जनरलाइज करके दिया हुआ है कि हाँ ऐसा होता है. तो बहुत सारी चीजें मायने रखती है. बस इतना ही कि आप एक ऐसे व्यक्ति के पास आए जो उस किस्म का नॉलेज रखता हो. एब्सोल्युटली. पता चला आप ऐसे के पास जा रहे हैं जो सिर्फ आपको ब्रेसलेट पहना दे और फिर बोले कि हैला. एक्चुअली बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं. बहुत ऐसे लोग भी होते हैं हु हैव वेरी लिटिल नॉलेज अबाउट इट, बट दे शोकेस देमसेल्फ और दे पुट देमसेल्फ इन सोशल मीडिया सो हाई. ब्रांड डेवलप कर देते हैं वो कि इट्स ऑफ नो यूज. इट्स एक्चुअली ऑफ नो यूज. सो जिसके पास एक्चुअली सर्टिफिकेट्स हो प्लीज उसके पास जाओ. उसने एक्चुअली पढ़ाई की हो उस चीज की. क्योंकि बहुत लोग इंटरेस्ट के लिए हम टैरो कार्ड रीडिंग कर रहे हैं. वी डोंट डू इट प्रोफेशनली बट स्टिल हेल्प अदर्स प्रोफेशनली. हाँ राइट. बहुत सारे लोग वैसे भी होते हैं. सो दैट इज कम्प्लीटली रॉन्ग आई फील. आपके पास सर्टिफिकेट हो देन यू शुड बी डूइंग दैट. इफ यू डू नॉट हैव प्लीज डोंट डू इट. प्लीज डोंट गो टू अ टैरो कार्ड रीडर ऑल्सो अगर उनके पास सर्टिफिकेट उनके नहीं है तो. जस्ट फॉर अ क्वेश्चन, कोई अगर आपको टैरो कार्ड दिखाने के लिए रीडिंग के लिए आ रहा है और आप उसके कार्ड निकाल रही हैं और उसके पहले वो अपने दुख बता रहा है आपको एंड वो बहुत ज्यादा ही दुख बता रहा है, तो ये तो डबल ड्रेनिंग नहीं हो जाता होगा? नहीं एक्चुअली नहीं. यू ऑल्सो फील बैड? डू यू कम इन टू द स्टोरी? डू यू नो समवेयर गेट हर्ट?
Does that happen? No, not at all, not at all. See, मैंने एक चीज बहुत बारीक से नोटिस की है. ऑल द टैरो कार्ड रीडर्स और स्पेशली जहां से मैंने सीखा या मैं करती हूँ, आई हैव ऑब्जर्व दैट लोग सुनते नहीं है लोगों की बात. दैट्स वेयर वी बिकम अ टैरो कार्ड रीडर एज वेल एज अ साइकेट्रिस्ट एज वेल. एब्सोल्युटली. बिकॉज वो प्रॉब्लम्स लेके किसके पास आ रहे हैं? हमारे पास आ रहे हैं. उनकी प्रॉब्लम्स लोगों ने सुनी नहीं है. That's why they are coming here talking to us. They are, अपने आप को खाली कर देते हैं हमारे सामने. And I find it completely fine because at least, ठीक है, I couldn't pull out a card also for that person. Right. But at least उनके दिमाग से वो चीजें निकल गई. At least that person उतना तो मेरे पास खाली होके गया कि हाँ, now that person can think about different opportunities in life or different solutions to his problem. वो इमोशनल बल जो था वो खत्म हो गया. वो खत्म हो जाता है. तो इट गिव्स अ डिफरेंट व्हाट डू यू से हेल्प टू देम. थॉट प्रोसेसेस चेंज होते हैं. ट्रू है ना. या अब क्या करना है आगे? आगे यही फील्ड में आगे बढ़ना है. एंड आई एम वांटिंग टू डू सिग्नेचर एनालिसिस आल्सो प्रोफेशनली बिकॉज आई हैव मतलब पढ़ा है. But I do not have a certificate again. So I do not recommend anyone or any kind of this thing to a person ki bhai aapko ye karna chahiye. So yeah, I want to get into signature analysis, graphology and all those things. I think the complete thought process are amazing because you're a healer yourself. I'm sure you have a answer to a lot of questions out there because that's your job. I mean, and you're doing it amazingly well. Definitely this name Falak Raj is getting really popular day by day with the best of services you offer when it comes to healing and helping. I wish you all the very best. Thank you for giving your time and being my guest. You are definitely a superwoman of the year for me because just perspective se, just nazariye se aap duniya ko dekhti hain, duniya ko madad karne ki koshish karti hain. वो अपने आप में उसके भले लोग फीस भर देते हैं लेकिन वो फीस जस्टिफाइड नहीं होती किसी भी तरीके से. जितनी ज्यादा क्योंकि दर्द कम कोई अगर आपका कर दे तो उसकी आप क्या ही दे दोगे आप उसको, है ना, कितना ही दे दोगे आपको. लेकिन जो आप कर रही हैं वो आई एम श्योर द ऑलमाइटी इज सीइंग एंड ब्लेसिंग यू फॉर दैट. आपने अपना वक्त दिया, आपने हमें इंस्पायर किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू सो मच. सुपर. अगर आपको अपने भविष्य के बारे में जानना है, अगर वर्तमान में गुजर रहे आप एक तकलीफ से गुजर रहे हैं, उसके हीलिंग्स और सॉल्यूशंस और हेल्पिंग हैंड की जरूरत है, तो फलक राज इज द नेम हु कैन नॉट जस्ट हेल्प यू विद न्यूमरोलॉजी एंड टैरो कार्ड रीडिंग बट शी कैन ऑल्सो बी योर वन पर्सन इन लाइफ हु कैन एटलीस्ट बी अ ईयर फॉर यू टू लिसन. मुझे ऐसा लगता है कि ज्यादातर लोगों की जिंदगी में जो तकलीफ आती है वो दो कारणों की वजह से आती है. एक ये कि वो अंदर ही अंदर उसको सहते रहते हैं, बहुत हैवी बनाते रहते हैं खुद को. और दूसरा ये कि कोई उन्हें सुनने को तैयार नहीं होता. हम किसी को तकलीफ में देखते हैं तो हम अगर उन्हें अपनी जिंदगी के कुछ पल दे दें जहां पर हम उनकी तकलीफ, भले हम उनको मदद ना कर पाए लेकिन अगर हम उनको सुन भी लें तो सुनना भी एक सोल्यूशन है. एंड आज फलक हमारी विमेन ऑफ द ईयर से यही सीखने को मिलता है कि आप अगर किसी की मदद कर सकें ना कर सकें लेकिन एटलीस्ट अगर आप उनको सुन सकें तो ये अपने आप में उनके लिए सबसे बड़ी मदद होगी. आपसे फिर होगी मुलाकात इन राज की बात. तब तक आप अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वच्छ रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें, व्यस्त रहें, परिवार के साथ एक अच्छा वक्त बिताएं. और अगर आपके परिवार में एक छोटी सी बिटिया है जो हर किसी के दर्द सुनने के लिए बैठ जाती है, इंतजार करती है कि कब कोई आए अपने दर्द उसको सुनाए, अपना दर्द हल्क कम करे और किसी तरीके से वो उसकी मदद कर सके, तो समझ जाइए कि वो फलक राज बन रही है. जिंदा रहें. जय हिंद.